बिजली के तार पर बैठी चिड़िया को करंट क्यों नहीं लगता है। फ्रेंड्स, अगर आप इसके पीछे का फैक्ट जानना चाहते हैं तो बने रहें वीडियो के एंड तक। दरअसल पक्षी केवल एक ही तार पर बैठे रहते हैं, जिसके वजह से सर्किट पूरा नहीं हो पाता है और उन्हें करंट नहीं लगता है। और आपने कहीं ना तो कहीं नोटिस किया होगा कि पक्षी जब भी बैठते हैं तो केवल उनके पैर ही तार को छू रहे होते हैं, जिसके वजह से उनका पूरा शरीर एक ही इलेक्ट्रिक पोटेंशियल पर होता है। अगर गलती से भी पक्षी दूसरे तार को छू लेते हैं तो सर्किट पूरा हो जाता है और उन्हें करंट लग सकता है। तो फ्रेंड्स, यही दो कारण थे पक्षियों को करंट ना लगने का। तो अगर आपको ये पक्षियों से जुड़ी 1 मिनट की वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।